Good morning, friends. This is Professor Kunal Shah from JK Shah Classes. I am over here to present a topic upon Companies Act 2013, topic Accounts of Companies. In my previous videos, I hope so you have all revised your topics called as Dividends, Prospectus, MOA and AOA, a topic called as Types of Companies, etc. Let us today begin with the new topic, that is Accounts of Companies. This entire topic, that is Accounts of Companies, is given under chapter number 9 of Companies Act 2013. Yaad kijiye friends, pure ke pure Companies Act mein total kitne chapters hai? There are total 29 chapters. Out of these 29 chapters, chapter number 9 is there for Accounts of Companies. The provision of this chapter 9 starts from section number 128 and it goes all the way to section number 138. However, my journey with you is only till section number 137. Sir, 138 kyun nahi karwane wale ho? I am not over here to discuss a provision called as section number 138, because section number 138 deals with internal audit. Section number 138 deals with internal audit. And this provision, that is internal audit, will be covered in a subject called as audit itself. So friends, let us begin our journey from section number 128 to section number 137. Over here, Accounts of Companies. This entire chapter is given under chapter number 9. Over here, it is unit 9. Wherein the very first provision we need to understand over here is books of accounts to be kept by the company. Section number 128. सेक्शन नंबर 128 बोलता है कि हर एक कंपनी को हर एक साल बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बुक्स एंड पेपर्स, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने का. इट इज अ ड्यूटी ऑफ अ कंपनी टू मेंटेन बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बुक्स एंड पेपर्स, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एवरी ईयर. सर, व्हाट इज बुक्स ऑफ अकाउंट्स? सर, व्हाट इज बुक्स एंड पेपर्स? सर, व्हाट इज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स? ये हम लोग डिस्कस करेगा वेरी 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 सून. तो ओवर ईयर वापस से जनरल रिक्वायरमेंट नंबर 1, हर एक कंपनी को हर एक साल में बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बुक्स एंड पेपर्स एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना पड़ेगा. ये सारा का सारा चीज कंपनी बनाएगा अंडर अक्रूवल बेसिस. दिस ऑल बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बुक्स एंड पेपर्स एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स विल बी प्रिपेयर्ड ऑन अक्रूवल बेसिस. व्हाट इज अक्रूवल बेसिस? अक्रूवल बेसिस is one of the accounting principles, one of the accounting concepts you might have come across your 11th standard, that is FIJC level. Jo bhi books of accounts, jo bhi books and papers, jo bhi financial statements company banata hai, ye sab cheez banaya jayega under double entry book system. What is a double entry book system? Every debit will have an effect of credit. Every credit will have an effect of debit. So books of accounts, books and papers, financial statements prepare kiya jayega under accrual basis and under double entry book system. Yes, a company is allowed to even maintain the books of accounts, books and papers and financial statements in an electronic modes. Matlab tumhara company books of accounts, books and papers, financial statements bana sakta hai through various accounting softwares. Samajh rahe ho? So let us understand general requirement number 1. Number 1, every company shall prepare books of accounts, books and papers, financial statements for every financial year. Ye books of accounts, books and papers banaya jayega on accrual basis, double entry book system. Over here, even these books of accounts can be maintained under electronic modes. Yaad kijiye friends, aapke mind mein question aaya tha, sir, what is books of accounts?
The word books of accounts, the word books of accounts is defined under section number 2, clause 13. So what is books of accounts? Books of accounts is defined under section number 2, clause 13. Wherein books of accounts includes number 1, all sums of money received and expended by a company. That is all money which has been received and expended by the company. In short, receipt and expenditure account. The books of accounts includes receipt and expenditure account. It also includes sales books, purchase books. It also includes assets and liabilities of the company, that is balance sheet. It also includes certain cost records. Cost records are mandatory for a company which is specified under section number 148. Any company which is involved either into production or into processing or into manufacturing or into mining, such companies are requested to even maintain cost records. So whenever we discuss books of accounts, the books of accounts will include what all thing? Books of accounts includes number 1, statement towards amount received and expended by the company, sales books, purchase books, assets and liabilities, and in certain companies it also includes cost records. Sir, however, what do you mean by books and papers? Books and papers ka matlab hota hai section number 2 clause 12. What is books and paper? Section number 2 clause 12. Books and papers includes books of accounts. Abhi aap socho, books and papers includes books of accounts. Thoda sa legal language mein baat karunga, to can I say section number 2 clause 12 includes section number 2 clause 13. So which is more wide concept? Books and papers ke books of accounts? Yes, books and papers. Because books and paper includes books of accounts. It also includes any kind of deeds or vouchers, any kind of writings, any kind of minutes book maintained by the company, any kind of registers maintained by the company. Sure? Sir, ye books of accounts, books and papers company maintain kahan pe karega? Aap hi sochiye. Ye sara ka sara cheez maintain kiya jayega company ke registered office mein. So at which place the company shall maintain books of accounts, books and papers, financial statements? Ye sab cheez maintain kiya jayega company ke registered office mein. Sir, but agar company ko ye sab cheez koi dusre jagah pe rakhna hai to ha chalega. बट उसके लिए कंपनी को पास करना पड़ेगा बोर्ड रेजोल्यूशन. जिस दिन कंपनी ने बोर्ड रेजोल्यूशन पास किया, उधर से 7 डेज के अंदर अंदर वो जगह का एड्रेस कंपनी आरओसी को कम्युनिकेट करेगा. तो जनरली बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बुक्स एंड पेपर्स, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स विल बी मेंटेन्ड बाय द कंपनी एट इट्स रजिस्टर्ड ऑफिस. बट इफ द कंपनी वॉन्ट्स टू मेंटेन सच डॉक्यूमेंट्स एट सच अदर प्लेस allowed, but in that case the company needs to pass a board resolution, and the details of the new place should be given to the ROC within 7 days. Let us check. The books of accounts should be maintained at the registered office of the company. It will be maintained at the registered office of the company. So ye sara ka sara books of accounts company maintain kahan pe karega? Registered office pe. But agar board of directors ko lagta hai ke books of accounts ko koi dusre jagah pe rakha ja sakta hai, allowed hai, but wo jagah ka address company ROC ko de dega within 7 days. Nahi samjha? Sir, hamare company ke paas bahut sara branches hai. To bhaiya, branch ka accounts branch mein maintain karne ka, branch ka accounts branch mein maintain karne ka. But after every periodic intervals, after every periodic intervals, the branch accounts will be forwarded to the place where the books of accounts, books and papers and financial statements are maintained. Sir, agar company ka director bolta hai, सर अगर कंपनी का डायरेक्टर बोलता है कि उसको बुक्स ऑफ अकाउंट्स इंस्पेक्ट करना है, सर अलाउड नॉट अलाउड? यस अलाउड. एनी डायरेक्टर ऑफ द कंपनी कैन इंस्पेक्ट द बुक्स ऑफ अकाउंट्स. एनी डायरेक्टर ऑफ द कंपनी कैन इंस्पेक्ट बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बट ये इंस्पेक्शन किया जाएगा ओनली ड्यूरिंग द बिजनेस आवर्स. एनी डायरेक्टर कैन इंस्पेक्ट द बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बट दिस बुक्स ऑफ अकाउंट्स विल बी इंस्पेक्टेड ओनली ड्यूरिंग द बिजनेस आवर्स. व्हाट आर बिजनेस आवर्स? बिजनेस आवर्स का मतलब होता है इट स्टार्ट्स एट मॉर्निंग 9 AM एंड इट गोज ऑन टिल इवनिंग 6 PM.
इसी टाइम स्लॉट के बीच में अगर डायरेक्टर को बुक्स ऑफ अकाउंट्स इंस्पेक्ट करना है तो ही वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स को इंस्पेक्ट कर सकता है, वरना वो लोग बुक्स ऑफ अकाउंट्स को इंस्पेक्ट कर सकता नहीं है। सर ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, बुक्स एंड पेपर्स को, सर ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को कंपनी कितने साल तक मेंटेन करेगा? याद करो ये सेम चीज डायरेक्ट टैक्स में पड़ा रहेगा। ऑल सच थिंग्स हैज टू बी मेंटेन फॉर 8 फाइनेंशियल ईयर्स, दे हैव टू मेंटेन फॉर 8 फाइनेंशियल ईयर्स। सर ये सब चीज मेंटेन करने का ड्यूटी किसका है? ये सब चीज को मेंटेन करने का ड्यूटी है होल टाइम डायरेक्टर ऑफ द कंपनी विच इज इनटू फाइनेंस, या तो कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर, या तो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, या तो एनी अदर पर्सन हु इज अपॉइंटेड बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। तो सेक्शन नंबर 128 को फॉलो करने का जिम्मेदारी ये चार लोग का है। नंबर वन कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर, नंबर टू होल टाइम डायरेक्टर इन चार्ज ऑफ फाइनेंस, नंबर थ्री चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर या तो एनी अदर पर्सन हु इज बीन अपॉइंटेड बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। श्योर सर, उन्होंने अगर बाय चांस सेक्शन नंबर 128 को फॉलो नहीं किया तो उनके ऊपर क्या लग जाएगा? पेनल्टी। देखिए पेनल्टी कितना है, मिनिमम 50,000। दैट पेनल्टी कैन ऑल्सो गेट एक्सीडेड टू 5 लाख। बट अगर जज ने बोल दिया पेनल्टी पे मत करो, जेल में चले जाओ, तो इम्प्रिजनमेंट ऑफ 1 ईयर। अगर जज का मूड बहुत अच्छा है तो जज बोलेगा जेल में भी जाओ, फाइन भी भरो। श्योर पक्का? तो ये था हमारा पूरा का पूरा प्रोविजन टुवर्ड सेक्शन नंबर 128। फास्ट क्विक रिविजन, सेक्शन नंबर 128 जनरल रिक्वायरमेंट्स, ईच एंड एवरी कंपनी हैव टू मेंटेन व्हाट? बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बुक्स एंड पेपर्स, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। हर साल बनाएगा, बनाया जाएगा अक्रूअल बेसिस पे विद डबल एंट्री बुक सिस्टम। हाँ जी, ये सब चीज इलेक्ट्रॉनिक मोड में मेंटेन किया जा सकता है। व्हाट इज बुक्स ऑफ अकाउंट्स? सेक्शन 2 क्लॉज 13। व्हाट इज बुक्स एंड पेपर्स? सेक्शन 2 क्लॉज 12। सर ये सारा का सारा डॉक्यूमेंट्स कहां पे मेंटेन किया जाता है? आई एम सॉरी, यस, कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस पे। सर अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को लगता है कि ये सारा का सारा डॉक्यूमेंट्स दूसरे कोई जगह पे मेंटेन करते हैं तो सर अलाउड है नॉट अलाउड है? अलाउड है, बट उसके लिए कंपनी को पास करना पड़ेगा बोर्ड रेजोल्यूशन, एंड फिर वो नए जगह का एड्रेस आरओसी को देना पड़ेगा विद इन 7 डेज। अगर तुम्हारे कंपनी के पास मल्टीपल ब्रांचेस है तो ब्रांच का अकाउंट्स ब्रांच में, बट आफ्टर एवरी पीरियोडिक इंटरवल्स द ब्रांच अकाउंट्स शुड बी फॉरवर्डेड टू द कंपनीज प्लेस वेयर द बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर बीन मेंटेन्ड। सर मैं कंपनी का डायरेक्टर है, सर क्या मेरे पास हक है कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को इंस्पेक्ट करने का? हाँ जी, बट ओनली ड्यूरिंग द बिजनेस आवर्स। सर एक कंपनी अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, बुक्स एंड पेपर्स कितने साल तक मेंटेन करेगा? 8 ईयर्स। सर ये सब चीज को करने का ड्यूटी किसका है? मैनेजिंग डायरेक्टर, होल टाइम डायरेक्टर हु इज इन चार्ज ऑफ फाइनेंस, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, या तो एनी अदर पर्सन हु इज बीन चार्ज बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। सर अगर उन्होंने ये सब चीज फॉलो नहीं किया, सर उन्होंने सेक्शन नंबर 128 फॉलो नहीं किया तो सर क्या हो जाएगा? सेंड दैट पर्सन फॉर इम्प्रिजनमेंट फॉर 1 ईयर। जज का मूड अच्छा होएगा तो बोलेगा भैया फाइन पे कर दे, मिनिमम 50,000, मैक्सिमम 5 लाख। जज का मूड बहुत अच्छा है तो बोलेगा भैया बोथ, जेल में भी जाने का, फाइन भी भरने का। श्योर, लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज सेक्शन नंबर 129। सेक्शन नंबर 129 डील्स विद फाइनेंशियल स्टेटमेंट। 129 डील्स विद व्हाट? फाइनेंशियल स्टेटमेंट। याद करो हम लोग ने अभी सेक्शन नंबर 128 में बोला था कि एवरी कंपनी हैज टू मेंटेन बुक्स ऑफ अकाउंट्स, जो हम लोग ने ऑलरेडी डिफाइन कर दिया अंडर सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 13, बुक्स एंड पेपर्स जो हम लोग ने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया अंडर सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 12। नाउ वी नीड टू डिस्कस अ टॉपिक कॉल्ड एज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के लिए रूल्स दिया गया है सेक्शन नंबर 129 में। रूल्स का पे दिया है बेटा कि कंपनी अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बनाएगा, तो इस पर सेक्शन नंबर 129। बट सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता क्या है? तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट इज डिफाइंड अंडर सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 40। फाइनेंशियल स्टेटमेंट इज डिफाइंड अंडर सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 40। सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 40 डिफाइंस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंक्लूड्स नंबर 1 अ बैलेंस शीट, नंबर 2 प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, नंबर 3 कैश फ्लो स्टेटमेंट, नंबर 4 अ स्टेटमेंट विच शोकेसेस चेंज इन इक्विटी, नंबर 5 नोट्स टू अकाउंट्स।
ये पांच चीज को अगर एक साथ देख लिया तो व्हाट से बोलने का, हाँ ये पांच चीज क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंक्लूड्स नंबर वन बैलेंस शीट, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पीएनएल, कैश फ्लो स्टेटमेंट्स। ऐसा कोई स्टेटमेंट जो शोकेस करता है चेंज इन इक्विटी। फॉर एग्जाम्पल, लास्ट ईयर मेरे कंपनी के पास इक्विटी शेयर कैपिटल 100 करोड़ का था, बट इस बार मेरे कंपनी के पास इक्विटी शेयर कैपिटल 90 करोड़ का है। सर चेंज क्यों हुआ? बिकॉज साल के बीच में हम लोगों ने 10 करोड़ के इक्विटी शेयर को बायबैक किया था। ये मैं सबके कान में बोलने जाएगा? हाँ नहीं। तो उसके लिए मैं बनाएगा स्टेटमेंट विच शोकेसेस चेंज इन इक्विटी, उसके साथ साथ वेरियस नोट्स टू अकाउंट्स। तो ये पांच चीज अगर एक हो जाएगा तो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा, वो कहलाएगा कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। नहीं समझा? हेलो, नहीं समझा? श्योर सर, कंपनी जब भी कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएगा, जब भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएगा तो दैट फाइनेंशियल स्टेटमेंट शुड शोकेस ट्रू एंड फेयर व्यू। भैया पूरा ऑडिट का जिंदगी अपना इसमें निकल जाता है। पूरे के पूरे ऑडिट में हम लोग ने एक ही चीज तो पढ़ा है, ट्रू एंड फेयर व्यू, ट्रू एंड फेयर व्यू, ट्रू एंड फेयर व्यू। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑफ द कंपनी शुड शोकेस समथिंग कॉल्ड एज अ ट्रू एंड फेयर व्यू। हाउएवर कंपनी अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगा एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। व्हाट आर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स? दे आर गिवन अंडर सेक्शन नंबर 133। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाया जाएगा एज पर द अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, वेर इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट शुड शोकेस ट्रू एंड फेयर व्यू। Whenever your company is going to prepare financial statements, तो financial statements will be prepared as per schedule 3. याद करो, Companies Act 2013 के अंदर there are total 7 schedules. Out of these 7 schedules, schedule number 1 was utilized for preparation of MOA and AOA. However, schedule number 3 is utilized for preparation of your financial statements. Nahi samjha? Wapas se. What is financial statement? Section 2, clause 40. How it has been prepared as per section number 129. Financial statement includes balance sheet, P&L, cash flow statement, statement showcasing a change in equity and something called as notes to accounts. सर कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसा होएगा? कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऐसा होएगा सो दैट इट शोकेसेस ट्रू एंड फेयर व्यू। वेरिन सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया जाएगा एज पर वेरियस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स विच आर बीन प्रिस्क्राइब्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट अंडर सेक्शन नंबर 133। वेरिन फाइनेंशियल स्टेटमेंट शुड बी प्रिपेयर्ड एज पर स्केड्यूल नंबर 3। ये पूरा का पूरा सेक्शन नंबर 129, ये पूरा का पूरा सेक्शन नंबर 129 शैल नॉट बी एप्लीकेबल अपॉन द फॉलोइंग कंपनीज। इट इज नॉट एप्लीकेबल अपॉन अ कंपनी कॉल्ड एज इंश्योरेंस कंपनीज। यस, मतलब इंश्योरेंस कंपनी अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्केड्यूल 3 के हिसाब से नहीं बनाता है। इंश्योरेंस कंपनी अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाता है एज पर देयर ओन एक्ट, दैट इज IRDA एक्ट, दैट इज इंश्योरेंस रेगुलेटरी एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी एक्ट 1999। However, if you are a banking company, तो banking company भी अपना financial statement schedule number 3 के हिसाब से बनाता नहीं है। ये लोग बनाता है as per banking regulation act 1949। However, if you are a company which is engaged into production of electricity, in short electricity companies, production and generation of electricity, वो लोग अपना financial statement बनाता है as per electricity act 2003। तो ये जो तीन कंपनीज है, इंश्योरेंस कंपनी, बैंकिंग कंपनीज, इलेक्ट्रिसिटी जनरेटिंग एंड सप्लाइंग कंपनीज, वो लोग अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगा बट नॉट एज पर स्केड्यूल 3, नॉट एज पर कंपनीज एक्ट, दे विल फॉलो देयर ओन एक्ट। हाउएवर इट इज नॉट ऑल्सो एप्लीकेबल टू एनी अदर कंपनी विच इज गवर्न बाय एनी अदर लॉ। So if you are a company which is governed by any other law, then in your company, the financial statement will be prepared as per that law and not as per company law. However, a company can also prepare consolidated financial statements. Consolidated financial statements ka silsila kab aayega? Consolidated financial statement ka silsila tab aayega jab there is a relationship of holding and subsidiary.
होल्डिंग सब्सिडरी का रिलेशनशिप होएगा तो भैया एफएस नहीं सीएफएस बनाना पड़ेगा. व्हाट इज एफएस? फाइनेंशियल स्टेटमेंट. व्हाट इज सीएफएस? कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट. हाउएवर कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए एग्जेम्पशंस दिया गया है ये तीन कंपनीज को. सबसे पहला, इफ यू आर अ होली ओन सब्सिडरी, यू आर अ होली ओन सब्सिडरी एंड तुम्हारे कंपनी के मेंबर्स ने लिख के दिया है कि भैया हम लोग सीएफएस नहीं बनाएगा तो भी चलेगा, या तो यू आर अ कंपनी हुज सिक्योरिटीज आर नॉट लिस्टेड, मतलब कैन आई सी यूर एन अनलिस्टेड कंपनी, तो भैया तुमको भी सीएफएस बनाने का जरूरत नहीं है, या तो यू आर अ कंपनी जिसका होल्डिंग कंपनी सीएफएस बनाता है, अगर बाप बनाता है तो बेटा कैसे बनाएगा, तो इन दैट केस दिस थ्री कंपनीज आर नॉट बीन आस्क्ड टू प्रिपेयर सीएफएस. सर अगर बाय चांस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, सर अगर बाय चांस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स सेक्शन नंबर 129 के हिसाब से नहीं बनाया, तो इन दैट केस, देन इन दैट केस द पर्सन हु आर बीन रिस्पॉन्सिबल, याद करो हु आर द पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेम, एमडी, होल टाइम डायरेक्टर, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, एनी अदर पर्सन चार्ज बाय द बोर्ड, इवन दिस आर द फोर पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर सेक्शन नंबर 129. हु आर द पर्सन? मैनेजिंग डायरेक्टर, होल टाइम डायरेक्टर, हु इज इन चार्ज ऑफ फाइनेंस, कंपनी का सीएफओ, या तो एनी अदर पर्सन. चार्ज बाय द बोर्ड. These are the same four persons who were responsible for section number 120 as well. They are also responsible for section number 129. मतलब अगर ये लोग ने financial statement section number 129 के हिसाब से नहीं बनाया, तो भैया ये लोग को जेल में भेजो. Minimum imprisonment, sorry, maximum imprisonment 1 year. बट अगर जज का मूड अच्छा है तो जज ने बोला भैया काम करो फाइन भर दो, मिनिमम 50,000, विच कैन बी एक्सटेंडेड टू 5 lakh rupees. बट अगर जज का मूड अच्छा होएगा तो बोथ, व्हाट इज बोथ, जेल में भी जाना है एंड फाइन भी पे करना है. श्योर? तो यहां पे हम लोगों ने डिस्कस किया समथिंग कॉल्ड एज सेक्शन नंबर 129. व्हाट इज सेक्शन नंबर 129? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. फर्स्ट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट इज डिफाइंड अंडर सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 40, विच इंक्लूड्स नंबर 1 बैलेंस शीट, इट इंक्लूड्स नंबर 2 समथिंग कॉल्ड एज पीएनएल अकाउंट, इट ऑल्सो इंक्लूड्स नंबर 3 कैश फ्लो स्टेटमेंट्स, नंबर 4 अ स्टेटमेंट शोकेसिंग चेंज इन इक्विटी, नंबर 5 अ नोट्स टू अकाउंट्स. सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या बताएगा? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बताएगा ट्रू एंड फेयर व्यू, वेर इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट शुड बी प्रिपेयर्ड एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, वेर इन इट शुड बी प्रिपेयर्ड एज पर शेड्यूल 3. सर हाउएवर देयर आर सर्टन कंपनीज हु हैव गॉट सर्टन नॉन एप्लीकेबिलिटीज. सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंश्योरेंस कंपनी, बैंकिंग कंपनी, इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज, या तो एनी अदर कंपनी विच इज बीन गवर्न बाय अदर लॉ. सर ये चार लोग, सर ये चार कंपनी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपनीज एक्ट के हिसाब से बनाएगा नहीं. अगर बाय चांस होल्डिंग सब्सिडरी का रिलेशनशिप है तो भैया एफएस नहीं सीएफएस बनाना पड़ेगा, दैट इज कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट. सर ये प्रोविजन से में भी तीन लोगों को एग्जेम्पशंस है. सर यहां पर ये सब चीज बनाता कौन है? सर वही लोग जो 128 में रिस्पॉन्सिबल थे, मैनेजिंग डायरेक्टर, होल टाइम डायरेक्टर हु इज इन चार्ज ऑफ फाइनेंस, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, या तो एनी अदर पर्सन चार्ज बाय द बोर्ड. सर अगर उन्होंने अपना ड्यूटी बराबर से नहीं किया तो दे विल बी आस्क्ड टू पे अ पेनल्टी ऑफ रुपीज मिनिमम 50,000 विच कैन बी एक्सटेंडेड टू 5 lakhs, और दे कैन बी आस्क्ड टू गो फॉर इम्प्रिजनमेंट फॉर 1 year और बोथ. श्योर? तो लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट प्रोविजन, दैट इज सेक्शन नंबर 130. सेक्शन नंबर 130 इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट प्रोविजन बिकॉज सेक्शन नंबर 130 के अंदर एक रिसेंट अमेंडमेंट आया है. देखिए एक रिसेंट अमेंडमेंट आया है, अमेंडमेंट डेटेड ऑन 3rd January 2018. तो सेक्शन नंबर 130 एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन बन जाएगा. व्हाट इज सेक्शन नंबर 130? सेक्शन नंबर 130 डील्स विद समथिंग कॉल्ड एज रीओपनिंग ऑफ अकाउंट्स ऑन कोर्ट और ट्रिब्यूनल्स ऑर्डर. मतलब या तो कोर्ट ने या तो ट्रिब्यूनल ने कोई प्रकार का ऑर्डर दिया है. क्या करने के लिए? बुक्स ऑफ अकाउंट्स को रीओपन करने के लिए. सर कोर्ट और ट्रिब्यूनल को सपना आया कि फलाना फलाना कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स रीओपन करना है? ना ना ना, किसी ने उंगली किया है?
तब जाके कोर्ट और ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया है, ए फलाना फलाना कंपनी, तुझे तेरा बुक्स ऑफ अकाउंट्स रीओपन करना पड़ेगा। सर ये उंगली कौन कर सकता है? ये उंगली किया जा सकता है आइदर बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, या तो उंगली करने वाला है इनकम टैक्स अथॉरिटीज, या तो उंगली करने वाला बंदा है सेबी, या तो एनी अदर स्टेट्यूटरी रेगुलेटरी बॉडी, स्टेट्यूटरी रेगुलेटरी बॉडी, बॉडी विच रेगुलेट समथिंग बट विच इज बीन गवर्न्ड बाय स्पेशल लॉ। फॉर एग्जाम्पल आरबीआई, व्हाट इज द वर्किंग ऑफ आरबीआई? टू रेगुलेट द एक्टिविटीज ऑफ बैंकिंग। आरबीआई को मैंने बनाया? नहीं, आपने बनाया? नहीं, लॉ ने बनाया। तो दैट इज स्टेट्यूटरी रेगुलेटरी बॉडी या तो एनी अदर पर्सन। ये पांच में से कौन सा भी एक बंदा, ये पांच में से कौन सा भी एक बंदा सीधा का सीधा कोर्ट या तो ट्रिब्यूनल को अप्लाई करेगा कि भैया फलाना फलाना कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स रीओपन करना चाहिए, फलाना फलाना कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स रीओपन करना चाहिए। तो कोर्ट और ट्रिब्यूनल थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट करेगा, बिकॉज कोर्ट और ट्रिब्यूनल ने क्या सोचा कि हाँ यार कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स या तो फ्रॉडुलेंट मैनर में बनाया गया है, या तो कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने के टाइम पे जो भी मैनेजमेंट था वो लोग ने मिसमैनेजमेंट दिखाया है। ये दोनों में से कौन सा भी एक कंडीशन फुलफिल हुआ तो कोर्ट और ट्रिब्यूनल सबसे पहले नोटिस देंगे उन्हीं बंदों को जिनके पास एप्लीकेशन आया था। एप्लीकेशन किसने दिया था? या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने, या तो इनकम टैक्स अथॉरिटीज ने, या तो सेबी, या तो स्टेट्यूटरी रेगुलेटरी बॉडी, या तो एनी अदर पर्सन। जिस बंदे ने अप्लाई किया, कोर्ट और ट्रिब्यूनल को लगा कि हाँ कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स रीओपन करना चाहिए बिकॉज बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाया गया था अंडर फ्रॉडुलेंट मैनर, या तो देयर वाज अ मिसमैनेजमेंट। तो यहां पर कोर्ट या तो ट्रिब्यूनल उसी बंदे को वापस से नोटिस देगा कि भैया अगर तुमको और कुछ बताना है तो बता दो, और कुछ रिप्रेजेंटेशन करना है तो बता दो। तो यहां पर वो बंदे अपने रिप्रेजेंटेशन भेज सकते हैं। कोर्ट और ट्रिब्यूनल वो रिप्रेजेंटेशन को मद्देनजर रखते हुए कंपनी को ऑर्डर देंगे टू काइंडली रिवाइज और रिकास्ट द अकाउंट्स। नहीं समझा? बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाया कितने सालों के लिए जाता है? हर साल। प्रिजर्व कितने सालों के लिए किया जा सकता है? 8 साल। तो सर कौन सा बुक्स ऑफ अकाउंट्स खुल सकता है? एनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स विच आर बीन देयर ऑफ लास्ट 8 ईयर्स। हाँ, 8 साल के पहले का बुक्स ऑफ अकाउंट्स खोला जा सकता नहीं है। फॉर एग्जाम्पल फिलहाल चालू है 2019, फाइनेंशियल ईयर 2018-19, कंपनी वॉन्ट्स टू रीओपन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑन कोर्ट और ट्रिब्यूनल ऑर्डर। अलाउड नॉट अलाउड? हाँ, कोर्ट और ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया है, कोर्ट या तो ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया है काइंडली रीओपन योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स डेटेड बैक टू द इयर्स ऑफ 2001-2002। भैया 2001-2002 का बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेरे पास रहेगा तो मैं रीओपन करेगा ना, हैच नहीं तो मैं कैसे रीओपन करेगा? 8 साल का तब मैं तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स फाड़ के फेंक दिया। तो विच बुक्स ऑफ अकाउंट्स कैन बी मेड रीओपन? ओनली दोस बुक्स ऑफ अकाउंट्स विच आर ऑफ लास्ट 8 ईयर्स। बट फॉर एग्जाम्पल 2001-2002 का बुक्स ऑफ अकाउंट्स मैंने बनाया, 2003-2004 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने मेरे को नोटिस दिया, ए ये 2001 और 2002 का बुक्स ऑफ अकाउंट्स तुम कभी भी फाड़ के नहीं फेंकेगा, हम लोग तुम्हारे ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। मैं बोला ठीक है भैया करो इन्वेस्टिगेशन, मैं फाड़ के फेंकेगा नहीं। इन्वेस्टिगेशन चालू है 15 साल के बाद इन्वेस्टिगेशन खत्म हुआ। तो क्या इन्वेस्टिगेशन खत्म होने के बाद 2001-2002 का बुक्स ऑफ अकाउंट्स रीओपन किया जा सकता है? हाँ, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने मेरे को डायरेक्शन दिया था कि भैया ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स को फाड़ के फेंकने का नहीं, एंड दैट वॉज द अमेंडमेंट प्रोवाइडेड देयर वेयर अ डायरेक्शन हैज बीन गिवन बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर कीपिंग बुक्स ऑफ अकाउंट्स फॉर अ पीरियड लॉन्गर देन 8 ईयर्स, देन सच बुक्स ऑफ अकाउंट्स मे बी ऑर्डर्ड टू बी रीओपन विद इन सच लॉन्गर पीरियड। श्योर? तो यह था हमारा पूरा का पूरा सेक्शन नंबर 130। फ्रेंड्स ये पूरा का पूरा प्रोविजन चार्ट फॉर्म में दिया है। इनफैक्ट ये चैप्टर के अंदर ज्यादा से ज्यादा प्रोविजंस चार्ट फॉर्म में है, एंड व्हेन द प्रोविजंस आर इन अ चार्ट फॉर्म इट बिकम्स इजी टू लर्न, इजी टू अंडरस्टैंड, इजी टू रिवाइज एज वेल। टेक द मैक्सिमम एडवांटेज ऑफ दिस थिंग, इवन इफ यू हैव नॉट स्टार्टेड दिस चैप्टर, बाय जस्ट गोइंग थ्रू दिस वीडियो यू कैन इजीली कंप्लीट योर एंटायर रिविजन फॉर द सेम। फर्स्ट सेक्शन नंबर 130। स्क्रीन पे मत देखो, अपने माइंड को बोलो रिकलेक्ट करने को, ट्राई टू रिकलेक्ट द एक्टिविटीज। सेक्शन नंबर 130 क्या है? रीओपनिंग ऑफ बुक्स ऑफ अकाउंट्स। कौन ऑर्डर कौन देता है? कोर्ट या तो ट्रिब्यूनल।
कब देगा? सर जब किसी ने उंगली किया रहेगा। सर उंगली करने वाला बंदा कौन होएगा? या तो सेंट्रल गवर्नमेंट, या तो इनकम टैक्स अथॉरिटीज, या तो सेबी, या तो स्टेट्यूटरी रेगुलेटरी बॉडी, या तो एनी अदर पर्सन। सर वो लोग ने एप्लीकेशन दिया किसको? कोर्ट या तो ट्रिब्यूनल को। फलाना फलाना कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स डैश करो, रीओपन करो। ट्रिब्यूनल को लगा, कोर्ट को लगा, हां जी हां जी हां जी, ये फलाना फलाना कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स फ्रॉडुलेंट मैनर में बनाया गया है, या तो देयर वाज समथिंग कॉल्ड एज अ मिसमैनेजमेंट। कोर्ट और ट्रिब्यूनल को ये चीज अगर दिल पे लग गया तो कोर्ट और ट्रिब्यूनल उसी बंदे को वापस से नोटिस देगा जिधर से एप्लीकेशन आया था कि भैया तुम लोग को अगर और भी कुछ बताना रहेगा तो बताओ। टेकिंग देयर रिप्रेजेंटेशंस इनटू कंसीडरेशन द कोर्ट और ट्रिब्यूनल विल नाउ पास एन ऑर्डर टू रिवाइज और रीओपन और रिकास्ट द बुक्स ऑफ अकाउंट्स। सर बट कितने साल पहले का बुक्स ऑफ अकाउंट्स रिवाइज या रीओपन किया जा सकता है? ओनली ऑफ लास्ट 8 ईयर्स। बट सर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारे कंपनी को ऑर्डर दिया था, डायरेक्शन दिया था टू मेंटेन बुक्स ऑफ अकाउंट्स इवन फॉर अ लॉन्गर पीरियड, देन इवन सच बुक्स ऑफ अकाउंट्स कैन बी मेड रीओपन्ड और रीकास्टेड। श्योर? पक्का? तो ये था तुम्हारा प्रोविजंस टुवर्ड्स अ टॉपिक कॉल्ड एज सेक्शन नंबर 130। लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट प्रोविजन, दैट इज सेक्शन नंबर 131। सेक्शन नंबर 131 देखो क्या बोलता है। सेक्शन नंबर 131 बोलता है वॉल्यूंटरी रिविजन, वॉल्यूंटरी रिविजन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और बोर्ड रिपोर्ट्स। फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बनता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है एज पर सेक्शन नंबर 129। आई एम सॉरी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा एज पर सेक्शन नंबर 129। बोर्ड रिपोर्ट बनाया जाएगा एज पर सेक्शन नंबर 134। सेक्शन नंबर 134 हमारा नेक्स्ट प्रोविजन है। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया जाता है एज पर सेक्शन नंबर 129, बोर्ड रिपोर्ट बनाया जाता है एज पर सेक्शन नंबर 134। अगर एक कंपनी को सामने से इच्छा होता है, कंपनी को सामने से इच्छा होता है अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट या तो बोर्ड रिपोर्ट को रिवाइज करने का, देखो भैया सेक्शन नंबर 130 में कंपनी को इच्छा नहीं था, किसी ने उंगली किया, उसी उंगली पे कोर्ट और ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया कि भैया चल बुक्स ऑफ अकाउंट्स को रीओपन कर। बट 131 देख क्या बोलता है, कंपनी सामने से अप्रोच करता है कि हमें हमारा FS या तो बोर्ड रिपोर्ट रिवाइज करना है। तो कहने से कंपनी सामने से गया है, तो दैट इज वॉल्यूंटरी रिविजन, दैट इज वॉल्यूंटरी रिविजन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और बोर्ड रिपोर्ट्स। कंपनी ये चीज तब करेगा, कब करेगा? तब करेगा, कब करेगा? तब करेगा जब कंपनी को लगा कि उन्होंने अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट 129 के हिसाब से नहीं बनाया है, या तो बोर्ड रिपोर्ट 134 के हिसाब से नहीं बनाया गया है। इफ द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स फील्स, इफ द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपीयर्स दैट द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड बोर्ड ऑफ रिपोर्ट्स, दैट द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंड द बोर्ड रिपोर्ट्स डज नॉट कंप्लाइज विद द प्रोविजन ऑफ सेक्शन 129 एंड 134, देन इन दैट केस दे विल डायरेक्टली अप्रोच टू द ट्रिब्यूनल। बोलो ट्रिब्यूनल के पास जाएंगे, हाथ जोड़ेंगे, ए ट्रिब्यूनल मुझे मेरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट या तो बोर्ड रिपोर्ट रिवाइज करने का मौका दे प्लीज। ट्रिब्यूनल बोला कायको कायको, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने बोला हमें लग रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट या तो बोर्ड रिपोर्ट सेक्शन 129 या 134 के हिसाब से नहीं बनाया गया है, तो प्लीज हमें उसको रिवाइज करने का ऑर्डर दो। कहने से ये लोग सामने से बचाने के लिए गया है, तो इन दैट केस ट्रिब्यूनल बोलेगा ठीक है ठीक है ठीक है, जा जा जी ले अपनी जिंदगी। ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया कि यू कैन रिवाइज योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट, यस यू कैन रिवाइज योर बोर्ड रिपोर्ट, बट रुको, फाइनेंशियल रिपोर्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैन बी रिवाइज्ड ऑफ लास्ट 8 ईयर्स, बट यू कैन रिवाइज अ बोर्ड रिपोर्ट ऑफ ओनली लास्ट 3 ईयर्स। जैसी ये चीज रिवाइज हो जाएगा तो ये रिवाइज फाइनेंशियल स्टेटमेंट रिवाइज बोर्ड रिपोर्ट आपको सबमिट करना पड़ेगा आरओसी को। किसको सबमिट करना पड़ेगा? आरओसी को। श्योर? तो सेक्शन नंबर 130 में कोर्ट और ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया, बट 131 में कंपनी सामने से रिवीजन करने के लिए गया। श्योर? वन ऑफ द इंपॉर्टेंट प्रोविजन, दैट इज सेक्शन नंबर 134। सेक्शन नंबर 134 डील्स विद समथिंग कॉल्ड एज बोर्ड रिपोर्ट्स, ऑथेंटिकेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड ऑथेंटिकेशन ऑफ बोर्ड रिपोर्ट्स। मैंने आपके नाम पे चेक बनाया 500 करोड़ का, खुश हो जाओ।
मैंने आपके नाम पे चेक बनाया 500 करोड़, पे टू मिस्टर एक्स 500 करोड़, कुछ वैलिडिटी होएगा? नहीं। पूछो क्यों? बिकॉज मैंने सिर्फ चेक बनाया, चेक बनने से वैलिड नहीं हो जाता है, चेक के ऊपर मुझे सिग्नेचर करना पड़ता है। जब तक मैं सिग्नेचर नहीं करेगा ना, तब तक चेक का वैलिडिटी नहीं है। 500 करोड़ क्या, मैं 5000 करोड़ का चेक बनाऊं या 5 रुपए का भी चेक बनाऊं, मुझे वो चेक के ऊपर साइन करना पड़ेगा। जब तक मैं साइन नहीं करेगा, तब तक वो वैलिड नहीं माना जाएगा, उसका वैलिडिटी नहीं आएगा। तो वैसे ही कंपनी जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाता है, कंपनी जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाता है, कंपनी जो भी बोर्ड रिपोर्ट बनाता है, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा एज पर सेक्शन नंबर 129, बोर्ड रिपोर्ट बनेगा एज पर सेक्शन नंबर 134। तो कंपनी ने जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट या जो भी बोर्ड रिपोर्ट बनाया है, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड बोर्ड रिपोर्ट को साइन करवाना पड़ेगा। दैट इज ऑथेंटिकेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ऑथेंटिकेशन ऑफ बोर्ड रिपोर्ट, विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज साइनिंग ऑफ बोर्ड रिपोर्ट्स। फाइनेंशियल स्टेटमेंट साइन कौन करेगा? नंबर वन, इफ द चेयरमैन इज ऑथोराइज्ड, ही कैन साइन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट। If the chairman is not authorized, then in that case, any two directors of the company can sign the financial statement. Out of that two directors, one of the director can either be a managing director or it can either be a CEO. Yes, it should also be get signed by the CEO, CFO and the company secretary of the company. These are the persons who are responsible to sign the financial statements. However, if you are a one-person company, तो तुम्हारे company का financial statement will be signed by only one director. Financial statement के साथ audit report भी लगाने का, audit report कौन बनाएगा? Auditors. तो financial statement के साथ audit report भी लगाना पड़ेगा. Over year, जो भी board report होता है, what is the board report? Board report is the report generated by the board of directors. It is management's report. The management is trying to convince the members कि पूरे के पूरे साल में हमारे कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा था, पूरे साल में हमारे कंपनी ने कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के लिए क्या स्टेप्स लिया, हमारे कंपनी ने बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने के लिए कौन सा अकाउंटिंग पॉलिसी अडॉप्ट किया, ये अडॉप्ट करने का मेन रीजन क्या था। ये सारा का सारा चीज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हर एक मेंबर के कान में जाके बोलेगा ना, ये सारा चीज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बताएगा थ्रू बोर्ड रिपोर्ट। तो बोर्ड रिपोर्ट को भी साइन करने का, बोर्ड रिपोर्ट विल बी साइन बाय द चेयरमैन इफ इज ऑथोराइज्ड टू साइन, इफ इज नॉट ऑथोराइज्ड टू साइन देन इन सच केस एनी टू डायरेक्टर्स कैन साइन द बोर्ड रिपोर्ट, आउट ऑफ दैट वन ऑफ द डायरेक्टर कैन ऑल्सो बी अ मैनेजिंग डायरेक्टर। अगर बाय चांस साइनिंग बराबर से नहीं हुआ है, मतलब देयर इज अ डिफॉल्ट इन साइनिंग द बोर्ड रिपोर्ट और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, तो सीधा का सीधा लग जाएगा पेनल्टीज। कंपनी के ऊपर कितनी पेनल्टी है? कंपनी के ऊपर पेनल्टी है मिनिमम 50,000, विच कैन बी एक्सटेंडेड टू 25 लाख रुपीस। हाउएवर इफ यू आर एन ऑफिसर इन डिफॉल्ट, मतलब ऐसा कोई बंदा जिसका रिस्पॉन्सिबिलिटी था बट उसने रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरा किया नहीं, दैट पर्सन विल बी सेंट टू इम्प्रिजनमेंट फॉर 3 ईयर्स। उसके पास से फाइन वसूल किया जाएगा मिनिमम 50,000, मैक्सिमम 5 लाख। अगर जज का मूड अच्छा है तो वो बोल देगा बोथ। श्योर? पक्का? Let us move on to the next part, that is section number 135. Section number 135 deals with corporate social responsibility, also referred as CSR. What is section number 135? Corporate social responsibility. Ek ek word ko dekh lo, corporate, company, social, society, responsibility, जिम्मेदारी, मतलब हर एक कंपनी का हर एक सोसाइटी के तरफ कुछ जिम्मेदारी बनेगा। हे कंपनी, तुझे पैसा मेंबर्स ने दिया, उसी पैसे से तेरे मैनेजमेंट ने कंपनी को मैनेज किया, तो क्या तेरा पूरा कंपनी पैसे से चलता है क्या? पूरा कंपनी तेरा पैसे से चलता है क्या? ना, तुझे कंपनी चलाने के लिए शायद सोसाइटी के से कुछ रिसोर्सेज यूज किया रहेगा, वो रिसोर्सेज तुझे सोसाइटी ने दिया है। सोच, अगर वो रिसोर्सेज सोसाइटी ने नहीं दिया होता तो आज तो कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर पाता नहीं। तो यहां पर इट इज द ड्यूटी ऑफ द कंपनी टू रीपे बैक दैट थिंग टू द सोसाइटी, काइंड ऑफ अ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। दिस एक्टिविटीज आर डन इन ऑर्डर टू गो फॉर सोशल डेवलपमेंट। सर, सीएसआर एक्टिविटीज कौन सा कंपनी करेगा?
CSR activities will be mandatory only for those companies who has got a net worth of 500 crores or more. अगर तुम्हारे कंपनी के पास नेटवर्थ 500 करोड़ से ज्यादा का है, या तो तुम्हारे कंपनी का टर्नओवर 1000 करोड़ से ज्यादा है, या तो तुम्हारे कंपनी के पास नेट प्रॉफिट 5 करोड़ से ज्यादा है, तो इन दैट केस तुम्हारे कंपनी को मैंडेटरीली सीएसआर कमिटी बनाना पड़ेगा. CSR committee is a committee which is there inside the company who formulates CSR policies. कि हमारा कंपनी CSR के लिए क्या-क्या करेगा. तो CSR policy कौन बनाता है? CSR committee. CSR committee mandatory हर एक कंपनी में रहेगा? No. CSR committee रहेगा in case of a company who has got a net worth of more than 500 crores. या तो turnover of more than equal to 1000 crores. या तो company has got a net profit of 5 crores or more. तो अगर आपका कंपनी ने ये तीनों के तीन कंडीशन में से कौन से भी एक कंडीशन को फुलफिल किया, तो कंपनी के अंदर बनाया जाएगा CSR कमिटी. CSR कमिटी कंप्राइजेस ऑफ द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. CSR कमिटी में तीन डायरेक्टर्स होने चाहिए. बट मैंने बोला मैं प्राइवेट कंपनी है और मेरे प्राइवेट कंपनी में सिर्फ दो ही डायरेक्टर है, तो भैया मेरे कंपनी के CSR कमिटी में दो डायरेक्टर रहेगा तो भी चलेगा. जनरली तीन होना चाहिए. बट अगर तुम्हारे कंपनी में है ही दो डायरेक्टर, तो सीएसआर कमिटी में दो डायरेक्टर भी चलेगा. ये तीन डायरेक्टर में से वन ऑफ द डायरेक्टर शुड बी एन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर. वन ऑफ द डायरेक्टर शुड बी एन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर. समझ रहे हो क्या? तो ये सीएसआर कमिटी का काम क्या होता है? सीएसआर कमिटी का काम होता है टू फॉर्मुलेट सीएसआर पॉलिसीज, कि हमारा कंपनी सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए क्या क्या करेगा. सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए तुम क्या क्या करेगा? यू कैन चूज एनी एक्टिविटीज विच आर स्पेसिफाइड अंडर स्केड्यूल नंबर 7. यू कैन डू समथिंग फॉर इराडिकेशन ऑफ हंगर, इराडिकेशन ऑफ माल न्यूट्रिशन. यू कैन डू समथिंग टूवर्ड्स प्रमोटिंग जेंडर इक्वालिटी. यू कैन प्रमोट समथिंग टूवर्ड्स क्लीनिंग ऑफ रिवर गंगा. यू कैन डू समथिंग टूवर्ड्स प्रोटेक्शन एंड प्रिवेंशन ऑफ फ्लोरा एंड फाउना ऑफ आर कंट्री. यू कैन इवन डू समथिंग टूवर्ड्स स्वच्छ भारत अभियान. कोई भी चीज कर सकता है, कोई भी चीज कर सकता है विच इज स्पेसिफाइड अंडर स्केड्यूल नंबर 7. देखिए फ्रेंड्स, स्केड्यूल नंबर 7 के अंदर टोटल 11 चीज स्पेसिफाई की गई है. ये 11 में से कौन सा भी एक चीज, दो चीज, तीन चीज, जितना सिलेक्ट करना है करो, बट दिस 11 थिंग्स आर दोस थिंग्स, दिस 11 एक्टिविटीज आर दोस एक्टिविटीज विच आर डन फॉर द बेनिफिट्स ऑफ द सोसाइटी. ये सब चीज करने के लिए कितने से पैसा लगेगा, तो कितना पैसा लगाएगा वो डिसाइड भी सीएसआर कमिटी करेगा. बट जनरली मिनिमम कितना पैसा लगाने का, व्हाट इज द अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स सीएसआर. द अमाउंट व्हिच इज रिक्वायर्ड फॉर कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स सीएसआर इज नथिंग बट एटलीस्ट 2% ऑफ द एवरेज प्रॉफिट व्हिच इज मेड बाय द कंपनी ड्यूरिंग लास्ट 3 इयर्स. लास्ट 3 साल में तुम्हारे कंपनी को जो भी प्रकार का एवरेज प्रॉफिट आया है, उसका एटलीस्ट 2% कंपनी यूज करेगा फॉर सीएसआर एक्टिविटीज. सीएसआर एक्टिविटीज गिवन अंडर स्केड्यूल नंबर 7. देयर आर टोटल 11 पॉइंट्स. यू कैन सिलेक्ट एनी वन ऑफ देम और ऑल ऑफ देम, दैट डिपेंड्स फ्रॉम कंपनी टू कंपनी. बट तुम सीएसआर एक्टिविटीज करेगा किधर? तुम सीएसआर एक्टिविटीज करेगा कंपनी के लोकल एरियाज में. दैट इज मोर बेनिफिशियल. लोकल एरियाज ने तो फिर तुम दूसरे कोई एरिया में जा सकते हो. मेरा कंपनी बनाया गया है मुंबई में, मेरे कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस मुंबई में है, तो मैं रजिस्टर्ड ऑफिस अगर मुंबई में रखता है तो मैं सीएसआर एक्टिविटीज किधर करेगा? जम्मू कश्मीर जाके, कोलकाता जाके ना. मोस्ट प्रेफरेबल थिंग मुंबई. इफ नॉट देन आई कैन गो टू एनी अदर प्लेस ऑल्सो. बट सुनिए, अगर आपने ये तीन में से कौन सा भी एक चीज किया है, अगर आपने ये तीन में से कौन सा भी एक चीज किया है, तो वो सीएसआर में इंक्लूड किया जाता नहीं है. आपने पैसा कंट्रीब्यूट कर दिया टुवर्ड्स पॉलिटिकल पार्टी, सो दैट इज द डेवलपमेंट ऑफ दैट पॉलिटिकल पार्टी एंड नॉट ऑफ द सोसाइटी. So any amount contributed towards political party shall not be considered as a CSR project. तुम्हारे कंपनी ने कुछ फायदा दिया कंपनी के एम्प्लॉइज को ही. अरे फायदा कंपनी के एम्प्लॉइज को मिल रहा है, एज अ सोसाइटी थोड़ी मिल रहा है सबको. या तो तुम्हारा कंपनी कोई सीएसआर एक्टिविटी किया फॉरेन में जाकर. मेरा कंपनी है मुंबई में, मैंने सोचा चलो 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 अमेरिका जाके उधर का सोसाइटी डेवलप करते हैं. चलेगा क्या? तो इफ यू आर डूइंग एनी ऑफ द 3 एक्टिविटीज, देन दैट एक्टिविटीज इज नॉट कवर्ड अंडर सीएसआर एक्टिविटीज. देखो एक्टिविटी नंबर 1, एनी एक्टिविटी डन अंडर आउटसाइड इंडिया. सीएसआर प्रोजेक्ट और प्रोग्राम्स और एक्टिविटीज दैट बेनिफिट ओनली द एम्प्लॉइज ऑफ द कंपनी. एनी अमाउंट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पेड टू अ पॉलिटिकल पार्टी. ये तीन चीज को हम लोग सीएसआर एक्टिविटीज में काउंट करते नहीं है. श्योर? नेक्स्ट आता है सेक्शन नंबर 136, काइंड ऑफ सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. सेक्शन नंबर 136 बोलता है राइट ऑफ मेंबर्स.
Write to members to get the copies of audited financial statement. Write of members to get the copy of audited financial statement. अब याद करो पूरे के पूरे financial statements कंपनी ने बनाया रहेगा. And जब मैं बोलूँ financial statement, it also includes consolidated financial statement. It also includes audit report or any other documents. ये सारा का सारा documents कंपनी भेजेगा अपने हर एक member को, debenture trustee को या तो any other person. And ये सब चीज भेज दिया जाएगा at least 21 days. To be more precise, 21 clear days before the general meeting. What are clear days? You have already come across in a topic called as general meetings. ये सब चीज तुम भेज सकते हो in an electronic form. Kind of a green initiative taken by the companies. देखो कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ऑडिट रिपोर्ट्स, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैन ऐसे इतना बड़ा हो सकता है. ये चीज तुम एक एक मेंबर को भेजोगे, वेस्टेज ऑफ पेपर्स, बिकॉज कोई भी मेंबर ये सब चीज पढ़ने वाला है नहीं. सो टुवर्ड्स प्रोटेक्टिंग ट्रीज वी हैव टेकन अ ग्रीन इनिशिएटिव कि कंपनी अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ऑडिट रिपोर्ट, एनी अदर डॉक्यूमेंट्स अपने हर एक मेंबर को, डिबेंचर ट्रस्टी को या तो एनी अदर पर्सन को भेजेंगे एटलीस्ट 21 डेज बिफोर द मीटिंग. एंड ये सब चीज भेजा जाएगा अंडर इलेक्ट्रॉनिक मोड्स. एंड दिस इज मैंडेटरी फॉर अ कंपनी कॉल्ड एज लिस्टेड कंपनीज. इफ यू आर अ लिस्टेड कंपनीज तो तुम ये सब चीज कैसे फॉर्म में भेजोगे, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में. या तो इफ यू आर अ पब्लिक कंपनी, तुम एक ऐसा पब्लिक कंपनी है जिसका नेटवर्थ 1 करोड़ से ज्यादा है, या तो एंड सॉरी टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है. ऐसा कोई पब्लिक कंपनी हुज नेटवर्थ इज मोर देन 1 करोड़, टर्नओवर इज मोर देन 10 करोड़, तो भी तुम्हारा कंपनी ये सब चीज इलेक्ट्रॉनिक मोड में भेजेगा. बाकी सब के लिए देर कैन बी फिजिकल कॉपीज. फॉर एग्जाम्पल आई एम अ मेंबर ऑफ अ प्राइवेट कंपनी, तो मेरा कंपनी मेरे को फाइनेंशियल स्टेटमेंट, CFS, ऑडिट रिपोर्ट कैसे भेजेगा? फिजिकल कॉपीज में. बट अगर मैंने बोला कि मुझे इलेक्ट्रॉनिक मोड में चाहिए, हाँ तो चलेगा ना. बट अगर मैं एक लिस्टेड कंपनी का मेंबर है तो भैया ये तो मैंडेटरी है. मैं एक ऐसे कंपनी का मेंबर है विच इज अ पब्लिक कंपनी हैविंग अ नेटवर्थ ऑफ मोर देन 1 करोड़, टर्नओवर ऑफ मोर देन 10 करोड़, तो भैया उनके लिए भी ये चीज तो मैंडेटरी है. श्योर. द लास्ट पार्ट, सेक्शन नंबर 137 डील्स विद फाइलिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स विद ROC. कंपनी अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट ROC के पास फाइल करेगा. अब कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट ROC के पास फाइल कब करेगा? जब कंपनी ने एनुअल जनरल मीटिंग बुलाया है. अब उसी एनुअल जनरल मीटिंग में कंपनी ने अपने मेंबर्स के सामने FS, CFS, ऑडिट रिपोर्ट सब प्रेजेंट कर दिया. अब देखो उसी जनरल मीटिंग में मेंबर्स ये सारा का सारा डॉक्यूमेंट्स अडॉप्ट कर सकता है. मतलब मेंबर्स ने बोल दिया, वाह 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 वाह, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जबरदस्त है, हमें कोई शंका नहीं है, आपने कंपनी को जबरदस्त मैनेज किया है. तो कहने से फाइनेंशियल स्टेटमेंट अडॉप्ट हो गया है. तो जिस दिन फाइनेंशियल स्टेटमेंट अडॉप्ट हुआ, उधर से 30 डेज के अंदर अंदर, 30 डेज ऑफ दैट AGM, द कंपनी नीड्स टू फाइल द डॉक्यूमेंट्स विद द ROC. बट अगर बाई चांस मेंबर्स ने ये चीज अडॉप्ट नहीं किया, मेंबर्स ने बोला नहीं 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 नहीं, तुम लोग का अकाउंटिंग पॉलिसी गलत है, तुम लोग का अकाउंट्स भी सारा का सारा गलत है, तुम लोग ने नाम के लिए टैली करके रखा है, ये टैली नहीं है, टल्ली है ना, गलत है, ये सब गलत है, वी डोंट अडॉप्ट सच काइंड ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. तो इन दैट केस कंपनी ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना दिया है, बट कहने से एनुअल जनरल मीटिंग में वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट मेंबर्स ने अडॉप्ट किया नहीं, हिसाब किताब एक्सेप्ट किया नहीं, फिर भी ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट ROC के पास फाइल किया जाएगा विद इन 30 डेज, एंड इट विल बी फाइल्ड एज अ प्रोविजनल रिकॉर्ड. बट फिर कहने से कंपनी ने वापस से AGM बुलाया रहेगा, वापस से मेंबर्स के सामने फाइनेंशियल स्टेटमेंट रखा रहेगा रिवाइज करके. तो अब ये रिवाइज वाला चीज तुम वापस से ROC को सबमिट करेगा विद इन 30 डेज ऑफ दैट मीटिंग. बट सर अगर कंपनी ने एनुअल जनरल मीटिंग बुलाया ही नहीं है, याद करो एनुअल जनरल मीटिंग बुलाने का लास्ट डेट होता है 30th September, that is within 6 months from the close of financial statement. अगर annual general meeting बुलाया ही नहीं है, तो भी तुम्हारा company financial statements ROC के पास file करेगा within 30 days from the last date in which the annual general meeting has to get scheduled. मतलब कहने से the last date is 30th September. मतलब 30th September के 30 days के अंदर अंदर तुमको अपना FS ROC के पास submit करना ही पड़ेगा. मतलब तुमने AGM बुलाया हो या ना बुलाया हो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो सबमिट करना ही पड़ेगा. Whether the company has called the AGM or not called the AGM, the financial statement shall be filed with the ROC. AGM called. So now check whether accepted, not accepted. Accepted within 30 days,
file it to the ROC. Not accepted, then also you have to file it to the ROC as a provisional return. But जिस दिन accept हो जाएगा, जिस दिन adopt हो जाएगा, उधर से 30 days के अंदर वापस से ROC को submit करना पड़ेगा. But अगर company ने AGM बुलाया ही नहीं है, तो भी FS तो ROC के पास submit करना ही पड़ेगा. FS तो ROC के पास submit करना ही पड़ेगा. Sir, but how many days? Within 30 days from the last date when the AGM should have been called. Should have been called. That is 30th September से 30 days. Sure? तो यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा एक चैप्टर खत्म हो गया. That is a chapter called as accounts of companies, comprising of section number 128 से लेकर section number 137. जैसे कि मैंने आपको बताया था, मैं आपके साथ section number 130 discuss करेगा नहीं, because it will be getting covered under a subject called as audit. Sure? Thank you so much. All the best.